गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। जैसा कि आपने आज का टॉपिक पढ़ ही लिया है, वी आर गोइंग टू बिल्ड अ पीसी। तो लैपटॉप से बहुत पक चुका हूँ मैं और अब मुझे पीसी की ज़रूरत है ताकि एडिटिंग जल्दी जल्दी हो और जल्दी जल्दी, क्योंकि देखो एडिटिंग अगर स्लो होती है ना तो फिर ना मन नहीं करता, फिर इच्छा मर जाती है वीडियो बनाने की। इसलिए एडिटिंग तेज़ करनी पड़ेगी, उसके लिए पीसी बिल्ड करना पड़ेगा। तो हम लोग जा रहे हैं अभी पीसी के कुछ कंपोनेंट्स खरीदने। हम लोग में आते हैं मैं, चिराग और पारस। तो वीडियो को देखते रहो दोस्तों, एंड अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। लेट्स गो। जा रहे हैं कैबरी ट्रेड सेंटर। मेरे साथ है चिराग और पारस। कैबरी ट्रेड सेंटर में बता दूं, देहरादून में काफ़ी बड़ा कंप्यूटर वो है, मार्केट है बहुत बड़ा, मतलब हर चीज़ मिल जाती है कंप्यूटर से रिलेटेड वहाँ। और नहीं अवेलेबल हो 1-2 दिन में मंगा देते हैं, ठीक है। तो अभी एक्चुअली मैं अपने लिए एक नया पीसी बिल्ड करवा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़रूरत आ गई। मज़ा नहीं आ रहा, वो लैपटॉप घटिया हो गया, बिल्कुल ना हैंग मार रहा, टट्टी की तरह बह रहा है इससे। इसलिए मेरे को बढ़िया चीज़ ऐसे जाए स्पीड में, ठीक है। तो वो बना रहे हैं। बाकी ये दोनों मेरे सलाहकार हैं, दोनों टेक्निकल में काफ़ी जुड़े हुए हैं। मेरे को सॉफ्टवेयर चलाने आते हैं पीसी में, पर पीसी में क्या चल रहा है क्या हो रहा है वो ज़्यादा कुछ नहीं पता मुझे, ठीक है। तो अभी पीसी बिल्ड करवाने जा रहे हैं हम लोग। बाकी जगह आपको दिखा देंगे, इच्छा हो तो ले लेना, नहीं हो तो भी ले लेना, ठीक है। साले काम तो आती है, चाहे गोबलिन की हो चाहे स्पाइडरमैन की हो। वहां से है चलना, उधर से शौचालय जाओ, शौचालय जाओ, शौच खाओ। इज्जत से बोल रहा है यार, शौच खा। यहाँ से मत लेना सामान, पायरेटेड देता है। चलो भाई, आराम है, आराम है। आ रहे फिर। A few moments later.
पेस्ट्री पाए देख टूट जाएगा खराब हो जाएगा साले गिर के। ये घुमा तो दोस्तों फाइनली जाके लग रहा है हमारा ग्राफिक कार्ड जिसे मैं थोड़ी देर पहले उड़ा रहा था। मज़ा बढ़ा रहा है इसे यूँ घुमाने में। ग्राफिक कार्ड कहाँ पे लगेगा ये? यहाँ चिच्ची चके उमाए लते लते। मैं चैन से बैठ के इसकी अनबॉक्सिंग करता हूँ पहले। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड अगर वीडियो में कुछ भी गलत लग रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करना ताकि अगली बार मैं उस गलती को सुधार सकूं। एंड वंस अगेन थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग। गुड बाय।